भीख ममता की प्यार की गंगा की तो चिट्ठी आती है साथ बुलाती है। जी हाँ, मेरे प्यारे साथियों और सभी क्षेत्रवासियों को सूचित किया जाता है, कृपया करके हमारे डीजे से दूरी बनाए रखें। अटेंशन प्लीज, फ्रीक्वेंसी चेक वार्निंग। मेरे दिन बचपन के खेल वो आंगन के मसाया आंचल का होती का काजल का। कृपया करके हमारे डीजे से दूरी बनाए रखें। दूरी नहीं बनाएंगे तो हमारी एक ही बेस तुम्हारी हालत खराब कर देगी और इसके जिम्मेदार केवल तुम होंगे। धन्यवाद। चलिए अब शुरू करते हैं। डीजे आशीष झारखंड सभी टेस्ट कंप्लीट। अब सभी डीजे सिस्टम एक साथ चलाते हैं। आशीष झारखंड किसी दिल वाली ने किसी मत वाली ने एक खत लिखा है कि हमसे पूछा है। किसी की सांसों ने, किसी की धड़कन ने, किसी की चूड़ी ने, किसी के कंगन ने, किसी के गजरे ने, किसी के गजरे ने, महकी सुबहों ने, मचलती शामों ने, अकेली रातों में, अधूरी बातों में, तरसती बाहों ने, और पूछा है तरसी निगाहों ने, घर कब आओगी, लिखो कब आओगी, तुम बिन ये दिल सुना सुना है। सवेरे आते हैं, हमें तड़पाते हैं, चिट्ठी आती है, पूछे जाती है, घर कब आओगी, घर कब आओगी, लिखो कब आओगी, तुम बिन ये घर सुना सुना है। डीजे आशीष झारखंड भीख ममता की प्यार की गंगा की तो
आशीष झारखंड मैं वापस आऊंगा, मैं वापस आऊंगा अपने गाँव में किसी की छाँव में, किसी के गाँव के दीपन से, किसी के काजल से, किया जो वादा था वो निभाऊंगा। DJ Ashish in the mix. DJ Ashish in the mix. DJ Ashish in the mix.